वाह, यहाँ पर आ गई है इंडियन आर्मी कार। वाह, कितनी शानदार कार लग रही है, नाइस कार। यहाँ पर ट्रैक्टर, फार्म ट्रैक्टर ग्रीन कलर में। वाह, और यहाँ पर JCB आ गया है, फ्रंट लोडर, बैक लोडर। वाह, और यहाँ पर है ट्रेन, ब्लॉक ट्रेन। वाह, स्माइली के साथ। वाह, कितनी शानदार ट्रेन लग रही है। वाह, और यहाँ पर आ गया है ट्रक, इंडियन ट्रक। वाह, कितना शानदार, रेड और ब्लू कलर में। वाह, और यहाँ पर ट्रक आया है जो अनलोडिंग भी हो सकता है। वाह, कितना शानदार ट्रक है। वाह, 6 व्हील के साथ है। वाह, और यहाँ पर आ गई कार, गियर कार प्लस लाइटिंग कार। कितनी शानदार कार लग रही है। वाह, इसको हम देख लेते हैं। वाह, कितनी शानदार कार है, ये स्टीयरिंग व्हील के साथ है। वाह, वाह, लाइटिंग और गियर भी रोटेट हो रहे। वाह, कितना शानदार लग रही है ये। वाह, ये स्टीयरिंग व्हील है, ये व्हील 4 व्हील। वाह, कितना शानदार लग रहा है। वाह, गियर कलरिंग गियर्स के साथ है। वाह, और यहाँ पर हमारे साथ है लास्ट में ट्रेन बची हुई है। वाह, कितनी शानदार ट्रेन लग रही है, इसको भी हम ओपन करके देख लेते हैं। वाह, इसमें 1 इंजन और 1 पैसेंजर और 1 बोगी के साथ आई है। वाह, कितनी शानदार ट्रेन लग रही है। वाह, ये इंजन है। वाह, नाइस ट्रेन।